3 पैरा पेशे मॉनिटर्स जो आते हैं हमारे पास में, जितने भी मॉडल के आते हैं उसमें कॉमन पावर सप्लाई लगती है, या आप इसे 5 पैरा पेशे मॉनिटर में भी यूज़ कर सकते हैं। जितने भी चाइनीज़ ब्रांड के होते हैं, डियाज कंपनी, नरीना कंपनी, निस्कोमेट कंपनी, जो भी चाइनीज़ इंपोर्ट मॉनिटर होते हैं उसमें ये कंपेटेबल है पावर सप्लाई। 3 पैरा में बेसिकली 3 पैरा और 5 पैरा दोनों में चल सकती है पावर सप्लाई।